afternoon, champion. Hello, everybody. Hello, guys. Hello, I'm so sorry. Ma'am is late. I don't know what happened. मेरा इंटरनेट बिल्कुल काम नहीं कर रहा था. आई नो माई क्लास वॉज एट 12, लेकिन मैंने रीशेड्यूल करा लिया क्लास और अभी भी आई एम क्राइंग फ्रॉम लास्ट 10 मिनट्स. बट फाइनली अभी मैंने अपने मोबाइल डेटा से कनेक्ट किया. आई डोंट नो व्हाई माई वाईफाई इज नॉट वर्किंग. So sorry for the inconvenience, guys, and welcome to my class. Hello, everybody. How are you all? A very, very, very good afternoon to each and everybody present out there. I know हम काफी time बाद मिल रहे हैं. December में पहली बार मिल रहे हैं, right? December में पहली बार मिल रहे हैं. तो hello guys, hello everybody. I'm so sorry कि मैं थोड़ा late हो गई. बेटा कुछ internet issue हो गया था. I'm really, very sorry for that. But yeah, now ma'am is back on the channel. Hello guys, hello everybody. Oh guys, you can see so many people out there. Wow. Okay. Hi Ajay, hi Ashwin, hi Prithvi. Hello Study with Shreema Reddy. Hi Coco Konda. Hello Rita. Hi Puti. Hello Ashwin. Hello Anvesha. Hi Zoya. Hello everybody. A big hi to each and everybody present out there. आप सबका मेरी क्लास में बहुत बहुत स्वागत है. And how are you all? बताइए. कैसे हो सब लोग? हाउ आर यू गाइस? आई एम सो सॉरी मैम इज लेट. आई डोंट नो व्हाई माय इंटरनेट वाज नॉट वर्किंग. अभी भी मैंने अपने मोबाइल डेटा से कनेक्ट किया हुआ है स्टूडेंट्स. आई एम रियली वेरी सॉरी. लेट मी चेक इट वंस मोर. अरे व्हाट इज गोइंग ऑन? जस्ट अ सेकंड, लेट मी चेक इट अप. Guys, I will be right back. Just give me 5 minutes. I don't know what is happening. I need to check once my internet connection. Then I'll be right back. Okay, I will be right back. Just give me a minute. I will be right back. Okay, connection successful. Am I audible and visible to you guys? Hello everyone, please bata dijiye, am I visible and audible to you guys or not? Abhi connection successful dikha raha hai, abhi internet fluctuate nahi kar raha hai. So now please let me know whether ma'am is clearly visible and audible to you guys or not. Because after that only I will be able to start the today's session, right? Hello everyone. बेटा आई एम नॉट इग्नोरिंग एनीवन. अभी तो मैंने किसी का नाम भी नहीं लिया. जस्ट गिव मी 5 मिनट्स एंड प्लीज लेट मी नो दैट वेदर द वीडियो इज रनिंग स्मूथली और नॉट. एम आई क्लियरली विजिबल एंड ऑडिबल टू यू गाइस एंड नॉट? गिव मी द थम्स अप जिससे मुझे पता चले. बिकॉज देयर इज सम प्रॉब्लम विद द नेटवर्क. सो प्लीज लेट मी नो. गिव मी द थम्स अप एवरीबॉडी एंड लेट मी नो वेदर आई एम क्लियरली विजिबल एंड ऑडिबल टू यू गाइस एंड नॉट. यस मैम ओके. Hi Swaragya, congrats for 30k in an academy 8. When is Zoom meeting? You told we'll do Zoom meeting this week. Ma'am, today who will win, India or Australia? Obviously India. Okay, ma'am, you are visible. Great. Hello everybody. I'm so sorry for the inconvenience. There was some issue with the network, लेकिन अभी ठीक हो गया है. So how are you all? कैसे हो सब लोग? चलिए बताइए. How are you all everybody? क्या हाल चाल सबके? Hi Hiral, hello, hi Om, hi Ashmeet, hi Divya, hi Harshita, hello Sanjita, Tejasmi, Gurul, Divya, Sanjeev. Then we are having Kumar, Swami, Gurul, Rinku. Hello everybody, hello Hiral, hi Praveen, hi Prabhaku, Prabhakar Kumar, hi Harshita, hi Bodhak, hello Sanjeev, hi Gurunath, hi Akshit, hi Navya. हेलो एवरीबॉडी. अभी मैंने काफी सारे स्टूडेंट्स का नाम ले लिया. कॉल अप ऑल योर मेट्स गाइस बिकॉज़ यू गाइस ऑलरेडी नो दैट वी आर फॉलोइंग द क्रैश 15 न्यू कोर्स दैट विल बी गोइंग टू हेल्प यू आउट इन द योर नेक्स्ट अपकमिंग यूनिट टेस्ट एग्जामिनेशन. सो व्हाइल कीपिंग दैट इन द माइंड वी आर गोइंग टू टेक दोस चैप्टर्स व्हिच आर कवरिंग इन योर यूनिट टेस्ट एग्जाम्स व्हिच आर रियली वेरी इंपॉर्टेंट. So today the first session of algebra, which is a very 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 important session. That's why I just don't want कि कोई किसी भी student का ये session miss हो, क्योंकि first session और last session किसी भी chapter का बहुत ज़्यादा important होता है to attend it. Right? You guys know this thing. So do not forget to call up all your friends. Hi Siddhi, hello. Are you happy? I have taken your name. Guys, if you all are ready for the session, do not forget to hit the like button. Come on. और एक surprise क्या आपको पता है? At the end of the session, we will be continuing the session with your favorite mentee as well. Mentee भी होने वाला है.
So everything we will be going to have so much fun out there. So do not miss it up, guys, and do not forget to call up all your friends. Do not forget to like, share, and subscribe. Let's move further, guys. So a warm welcome to an Academy Class 600 channel. A warm welcome to my class, everybody. I'm hoping ki aaj ki class aap sabko bahut achhi lage. Aapko kaafi zyada important cheezein samajh mein aayi class mein. And the students who are new out there, kitne bhi naye bacche hain, un sabka meri class mein swagat hai. And do not forget to like, share, and subscribe, guys, because this is only the way by which we educators are getting our love and support. And if you guys love us, if you guys support us, then do not forget to spread your love. Do not forget to spread the happiness. Alright. So before starting the session, guys, let me introduce myself. I know that many of you already know me. लेकिन शायद आप में से कुछ बच्चे मुझे नहीं जानते हैं. So let me introduce myself. Big hi, first of all, a big hi everybody. This is Priya Lagrawal, your maths educator at an Academy Class 600 channel, where you and I will gonna learn mathematics in a very different and amazing way. And I'll make sure कि जिस जिस स्टूडेंट को मैथ से डर लगता है उसे मैथ से बिल्कुल भी डर ना लगे, क्योंकि मैथ तो डरने वाला सब्जेक्ट ही नहीं है. मैथ्स तो बड़ा इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है. सो इफ यू गाइस वांट टू मेक द मैथ्स मोर इजीयर, मोर फन ओरिएंटेड, देन डू नॉट फॉरगेट टू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब, बिकॉज अन अकेडमी क्लासिक स्टैंडर्ड चैनल इज अ वन स्टॉप सॉल्यूशन फॉर ऑल ऑफ यू गाइस आउट देयर, वेयर यू गेट ऑल द स्टफ. All the stuff related to your studies, we'll talk about history, civics, it may be geography, chemistry, bio, physics, maths, English, everything you are getting here. So, an Academy Class 600 channel is a one-stop solution for all of you guys out there. So, agar abhi tak aap log ne like, share or subscribe nahi kiya hai, then what you guys are waiting for? Do it right now. So yeah guys, my name is Priya, I'm a BCA graduate, I'm having around 2.5 years of teaching experience. I have mentored more than 2000 plus students for NCERT and CBSE over offline as well as online medium. This is all about me. Agar aapko kuch aur janna puchna hai to aap bas pooch sakte ho, I will love to answer it. Ma'am, welcome to the Zoom meeting. We are having 12.8k subscribers. And very soon we will be having the Zoom. Bahut jaldi, don't worry. हाँ जी बेटा टिंकल, बिल्कुल सही. और कुछ पूछना है आपको या आगे बढ़े? एंड इफ यू गाइस आर सुपर रेडी फॉर द सेशन, डू नॉट फॉरगेट टू हिट द लाइक बटन. सो गाइस, यू ऑलरेडी नो दैट वी आर हैविंग अ ऑफिशियल ग्रुप ऑफ अन अकेडमी क्लास 6 स्टैंडर्ड चैनल ऑन द टेलीग्राम. तो अगर अभी तक आपने टेलीग्राम ऐप को इंस्टॉल नहीं किया है या फिर अभी तक आप हमारे ग्रुप पे नहीं ऐड हुए हो, जल्दी से हो जाओ, बिकॉज इफ यू नो गाइस डोंट वांट टू मिस एनी ऑफ द सेशन ऑफ एनी ऑफ योर फेवरेट एजुकेटर, then telegram channel will gonna help you guys a lot. bahut zyada help karne wala hai, because all your favorite educators are connected here and they used to send the direct links of their session. doesn't matter it is of class, it is of special class or youtube, aapko sab kuch wahan par milta hai. so if you guys don't want to miss it up, come on, do join it up. in the description box just below this video you will be getting the direct link of telegram channel. so jaldi se jao and do connect with our telegram group. And guys, you are already aware about it. Just after 2 days, An Academy is back with an amazing An Academy X and All India Championship just for you guys. So last time, this student का रह गया था, जिसने participate नहीं किया था, जिसने enroll नहीं किया था. This is an amazing opportunity for all of you guys out there to participate in An Academy X, which is an amazing platform for all of you guys out there to check your capability, to check your caliber. And if you belong, if you like fall in the specific categories or the ranks, top rank, then you guys are having the chance to win the exciting scholarship worth up to ₹5 lakh. Yes guys, you are listening very correctly. अगर आप top rankers में आते हो तो आपको worth up to 5 lakh rupees तक की scholarship मिलेगी, and this is like amazing thing, and this is a golden opportunity for all of you guys out there, because it is totally free of cost, and this is for class 6 to 12. any one of you can enroll it. आप जल्दी से enroll कर लीजिए. इसकी details भी आपको description box में मिल जाएगी. And what will be the syllabus of this? काफी सारे students को doubt है. मैम, I had enrolled. Very good, Aryan, well done. आप में से काफी सारे बच्चे सोच रहे होंगे कि मैम सिलेबस क्या आएगा, लाइक आउट ऑफ द बॉक्स नहीं चला जाएगा? बिल्कुल नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है. सिलेबस विल बी जस्ट योर एनसीईआरटी मैथ एंड एनसीईआरटी साइंस, जो कि आप रेगुलरली पढ़ते हो, जो कि मैं और सारे अपने साइंस और मैथ्स के एजुकेटर्स आपको पढ़ाते हैं. So syllabus will be entire NCERT of math and entire NCERT of science. The exam will be of 1 hour. Total 100 questions. Total 100 marks will be there. 40 questions will be there. 4 marks each. So guys, do not miss this opportunity. This is my suggestion, request or order. आपको जो समझना है आप समझ लीजिए, because this is a golden opportunity. The all over the India students are going to participate in this. और आपको पता चलेगा that you are lying on which position.
So for checking your caliber, this is an amazing opportunity to participate in that. Jaldi se participate kar lijiye All India Championship Test mein. And Unacademy Plus subscription ke baare mein to aap sabko pata hai that all your favorite educators are on the Unacademy Plus subscription platform now. So if you guys want to make your base, your foundation more strong, then Unacademy Plus is waiting for all of you guys out there. What are the benefits? Kya kya benefits hai? We are having the list of benefits of Unacademy Plus subscription. The first and the major one is live class for all subjects. सारे सब्जेक्ट्स की लाइव क्लासेस होती हैं, डेली वीकली क्विजेस आर देयर, डाउट सॉल्विंग लाइव क्लासेस एंड प्रैक्टिस क्वेश्चंस आर प्रोवाइडेड टू यू, टेस्ट सीरीज, द रेगुलर टेस्ट सीरीज आर देयर, जिससे आपको पता चले कि आपने जो भी सीखा है, जो भी समझा है, वो कितना ज्यादा आपको समझ में आ रहा है या कितना ज्यादा आप उस चीज को कवर अप कर पाए. सो एवरीथिंग इज देयर टू मेक योर बेस, योर फाउंडेशन मोर स्ट्रॉन्गर. आई एम गुड, खुशी खुश, थैंक यू सो मच, मैं बहुत अच्छी हूँ. एंड गाइस, या लर्न लाइफ फ्रॉम द कम्फर्ट ऑफ योर होम. आराम से अपने बेड पर लेटो, पॉपकॉर्न खाओ, बिस्किट खाओ, मैगी खाओ और पर खाते खाते पढ़ो विद योर लैपटॉप, विद योर मोबाइल फोन, विद ऑल द कम्फर्ट एट योर होम. अनलिमिटेड एक्सेस टू ऑल द कोर्सेज, जितने भी कोर्सेज हैं उसका आपको अनलिमिटेड एक्सेस मिलने वाला है. टॉप एजुकेटर्स ऑफ इंडिया ऑन वन प्लेटफॉर्म, सिर्फ और सिर्फ एक प्लेटफॉर्म पे आपको टॉप एजुकेटर्स ऑफ इंडिया देखने वाले हैं. लाइक सिक्स की बात हो, सेवन की हो, एट की हो, नाइन्थ की, टेंथ की, जे या किसी की भी बात हो, यू विल बी गेटिंग ऑल द टॉप एजुकेटर्स एट दी वन प्लेटफॉर्म ओनली. एग्जॉस्टिव कवरेज ऑफ सिलेबस, आपको पूरा सिलेबस बहुत अच्छे से कवर होने वाला है. रेगुलर डाउट क्लियरिंग सेशंस, ये आपको ऑलरेडी पता है दैट वी आर हैविंग द रेगुलर डाउट क्लियरिंग सेशंस. लाइव टेस्ट सीरीज आर देयर. स्टडी मटेरियल विल बी प्रोवाइडेड टू यू गाइस इन द फॉर्म ऑफ पीडीएफ. आप बोलते ना मैम हमें पीडीएफ चाहिए, पीडीएफ चाहिए, तो वहां पर आपको बोलने की जरूरत नहीं है, वहां पर डायरेक्टली इट इज अवेलेबल आउट देयर. Answer writing solution, mentorship and guidance with many more features are there. So if you guys wanted to explore everything, each of the features out there, then go with the Plus subscription. That will be definitely going to help you out there. So now we are also introducing the new courses, that is Iconic Plus ko hamare paas tha. Ab humne Iconic bhi add on kar diya hai. Iconic mein kya hai? Iconic is like, it is totally like the Plus classes, but isme kuch advantages hai, kuch points add on hue hai. Plus ke sare advantages you will be getting in Iconic, but there are some more extra advantages, extra benefits which you can grab from Iconic. That is, you will be getting one personal mentor. Aapko ek personal mentor milega, live job session clear hoga, parent connect hota hai, study plan hoga. These are the some extra features, some extra benefits from the Plus to the Iconic. That in the Iconic you guys will be getting a personal mentor, live job sessions will be there, parent connect will be there, and study plan will definitely be there. So this is all about the Iconic classes. Go with it. जिसको भी आपको जाना है. And yeah, आपको पता ही है, Plus classes में we are having India's best educators, interactive live classes, live tests and quizzes, creative corner. तो आपको जो अच्छा लग रहा है आप वो सेलेक्ट कर सकते हैं. Iconic में we are having personal mentor, doubt, live doubt solutions, parent connect, study planner, everything you will be getting just in the one place. And yes guys, we are having one more new subscription plan, that is Creative Corner. कभी कभी क्या होता है, हम लोग बहुत बोर हो जाते हैं, मतलब पढ़ाई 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 पढ़ाई, मैं भी पढ़ाते पढ़ाते कभी मुझे ब्रेक की जरूरत होती है, राइट. तो आपके साथ भी ऐसा होता होगा कि आपको पढ़ते पढ़ते कभी लगता होगा यार आई नीड सम ब्रेक, कुछ और, कुछ डिफरेंट, कुछ एक्साइटिंग करना है. सो फॉर ऑल दैट वी आर हैविंग अ क्रिएटिव कॉर्नर जस्ट फॉर यू गाइस, वेयर वी आर हैविंग फोर डिफरेंट कोर्सेज. फर्स्ट वन इज बियॉन्ड स्कूल सिलेबस, आपके स्कूल सिलेबस से बिल्कुल परे हटके कुछ कोर्सेज हैं. इसमें 13 कोर्सेज आर देयर. इंडियन हिस्ट्री के बारे में आपको पता चलेगा, फाइनेंशियल लिटरेसी, रोबोटिक्स एंड मेनी मोर. 13 कोर्सेज विल बी देयर. एंड ओरेटर्स कॉर्नर, 6 कोर्सेज विल बी देयर, लाइक डिबेट हो गया, पब्लिक स्पीकिंग हो गया, इफेक्टिव कम्युनिकेशन एंड मेनी मोर somewhat related to this. Then we are having entertainers corner, which is one of my favorite. Here you guys will be getting 3 courses, that will be magic tricks, filmmaking and music. Quite interesting, magic tricks, filmmaking and music, wow. Like this is one of my favorites. Then we will, the some of the people are there jinko books bahut achhi lagti hain, book lovers corners we are also having, and academy is also having book lovers corners, which will be
कंटेनिंग थ्री कोर्सेज लाइक ब्लॉगिंग हो गया, मास्टर स्टोरी टेलिंग हो गया, बुक क्लब हो गया और भी काफी सारी चीजें हैं। सो दीज आर द क्रिएटिव कॉर्नर जिसका भी आप मजा उठा सकते हैं। यू गाइस कैन ऑल्सो एंजॉय इट अप व्हाइल सब्सक्राइबिंग द क्रिएटिव कॉर्नर। सो दीज आर द बेनिफिट्स ऑफ इट। अगर आपको इसके बारे में डिटेल्स चाहिए देन प्लीज विजिट अनअकैडमी लर्निंग ऐप, इंस्टॉल अनअकैडमी लर्निंग ऐप इन योर मोबाइल फोन व्हिच इज टोटली फ्री ऑफ कॉस्ट, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। डू एक्सप्लोर ऑल ऑफ दीज थिंग्स, ठीक है। आई होप यू गाइज गेट इट अप, आपको समझ में आया जो जो मैंने बताया। हाँ जी बेटा बिल्कुल, क्लास स्टार्ट हो रही है, लेकिन उस क्लास स्टार्ट होने से पहले ये भी काफी इंपॉर्टेंट चीज है जो आपको जानना जरूरी है। सो यार गाइस दिस इज द शेड्यूल फॉर माय यूट्यूब। आप पूछे हो ना कि मैम आप सिक्स क्लास में कब आओगे, तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इसको नोट डाउन करके रख लीजिए। दिस इज माय यूट्यूब शेड्यूल फॉर क्लास सिक्स, फॉर क्लास सिक्स गाइज, ट्यूजडे फ्राइडे एंड संडे। ट्यूजडे को हम मिलेंगे 7 बजे, फ्राइडे को 12 PM एंड संडे अगेन 7 PM। ऑलराइट गाइज, प्लीज नोट इट अप, आज फ्राइडे है तो मैं 12 बजे आने वाली थी, लेकिन कुछ टेक्निकल इशू की वजह से मैं अभी क्लास 12:30 पे स्टार्ट किया, बट नेक्स्ट टाइम ऐसा नहीं होगा। सो दिस इज द शेड्यूल ऑफ माइन गाइज, यू गाइज कैन टेक द स्क्रीनशॉट ऑफ इट, जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए। Now this is my special class schedule, special classes में आपको कल मिलना है मेरे से 12 बजे। रेशियो होगा, वॉट इज रेशियो, और रेशियो से रिलेटेड कुछ क्वेजेस भी करवाने वाली हूँ मैं। सो डू नॉट फॉरगेट टू कमेंट अवर दैट, ठीक है। जरूर आना है, सबको आना है, आई विल बी वेटिंग फॉर ऑल ऑफ यू गाइस आउट देयर, ठीक है। एंड यस वी विल बी हैविंग lots ऑफ फन आउट देयर गाइस, ठीक है। सो डू नॉट फॉरगेट, आपको कल 12 बजे आना है, रेशो और क्विज होने वाला है, ठीक है। टेक द स्क्रीनशॉट ऑफ दिस एज वेल। सो एंड यू गाइस ऑलरेडी नो दैट माय कोड इज PRI10, आपको बताने की जरूरत नहीं है, माय कोड इज PRI10। सो इफ यू गाइस आर यूजिंग इट अप, डू नॉट फॉरगेट, अगर आप कोई भी सब्सक्रिप्शन ले रहे हो, डू नॉट फॉरगेट टू डू यूज माय कोड दैट इज PRI10। ये तो आप सबको पता ही है, राइट। अभी बताओ आर यू गाइस रेडी, स्टार्ट करें। चलो स्टार्ट करने से पहले हम हैविंग अ फन सेशन फॉर ऑल ऑफ यू गाइस आउट देयर। चलिए बताइए आर यू गाइस ऑल रेडी। हां जी बेटा बिल्कुल मेंटी है, अभी ये मेंटी कोड नहीं है, जो भी विनोम बोल रहे हैं नो दैट इज नॉट अ मेंटी कोड। लेकिन उससे पहले आप मुझे ये बताइए व्हाट विल बी द आंसर ऑफ दिस सेशन इज ऑलरेडी स्टार्टेड, डू कॉल अप ऑल योर फ्रेंड्स, कम ऑन गाइस, डू कॉल अप ऑल योर फ्रेंड्स एंड डू नॉट फॉरगेट टू हिट द लाइक बटन एवरीबॉडी। Come on, जल्दी से बताइए what is the odd one out here? Tortoise, crab, frog or it's fish? Come on, I need the answer from everyone out there. Come on. मेरे को सिर्फ स्वराज्य ने आंसर दिया है, but I need the answer of more people. Come on, guys. जल्दी से बताइए. Hi Ananya, hello. Okay, Tinkle is saying crab. Aryan is saying fish. थैंक यू सो मच सर आज्ञा। ओके आर्यन ने, सिद्धि ने क्रैब बोला है, प्रभाकर ने फ्रॉग बोला है। गाइस कम ऑन फास्ट एवरीबॉडी, व्हाट विल बी द आंसर ऑफ दिस, टॉर्टोइस, क्रैब, फ्रॉग या फिश? कम ऑन सोचो जल्दी से और बताओ क्या होगा सही आंसर एवरीबॉडी। ओके आई कैन सी सो मेनी पीपल आर आंसरिंग। मैम रिपीट द क्वेश्चन, द क्वेश्चन इज यू गाइस हैव टू फाइंड द ऑड वन आउट हियर, टॉर्टोइस, क्रैब, फ्रॉग या फिश। Okay, I can see so many people are answering. So the correct answer is guys, fish. Because, let me draw the fish. मैं से तो मेरी drawing बहुत खराब है. I'm so sorry, I can't draw the fish. Oh my god, my drawing is really very bad. You guys know this thing. मेरे को एक fish भी draw नहीं हो रहा. Oh my god, I'm so sorry. Let me raise it up and let me write it. The correct answer is fish guys. Why? Because fish is the only aquatic animal जो कि पानी में रहती है. पानी के बिना वो कहीं नहीं रह सकती. But tortoise, crab and frog, all these are amphibians. ये पानी में भी रहते हैं और land पर भी रहते हैं. The correct answer is fish. जिसने भी fish दिया था, just tap your shoulder because you guys are absolutely right. Very good. Next question पर चलें. Are you ready for the next question? Come on, जल्दी से बताओ. Next question पर चलें. Are you all ready for the next question? हाँ, चलो. So the next question is guys, 13, 17, 23, 63 या फिर 71. Come on, जल्दी से बताइए which of the following option is correct? 13, 17, 23, 63 or it's 71. Come on. Hi, Mahima. Hello, how are you doing? क्या हाल चाल? Guys, do not forget to like, share and subscribe. Do not forget to spread your love. Come on.
चलिए जल्दी से बताइए, आई नीड योर रिस्पॉन्सेज, बी रिस्पॉन्सिव गाइस, जल्दी जल्दी से बताओ व्हाट विल बी द आंसर ऑफ दिस। ओके, आई कैन सी सो मेनी पीपल आर आंसरिंग। यू हैव टू फाइंड अगेन द ऑड वन आउट हियर, 13, 17, 23, 63 और 71। Oh my God! Everybody is answering correctly. Wow, wow, very good guys. Yes, 63 is the correct answer, guys, because 63 is a composite number, whereas all of these 13 who are 17, who are 23, who are 17, who are, these are all the prime numbers. ये सारे प्राइम नंबर्स हैं, लेकिन 63 इज अ कॉम्पोजिट नंबर, सो दैट्स व्हाई वी कैन से 63 इज व्हाट, 63 इज अ ऑड नंबर आउट हियर। वेरी गुड गाइस, योर आंसर इज एब्सोल्युटली करेक्ट। चलिए आगे बढ़ते हैं, एंड द नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हिच वर्ड विल अपीयर फोर्थ इन द डिक्शनरी, इट विल बी ए बी सी और डी। सोचो समझो और फिर बताओ। बहुत ज्यादा इजी क्वेश्चन है, थोड़ी सी बुद्धि लगानी है आप लोगों को, कम ऑन। व्हिच वर्ड विल अपीयर फोर्थ इन द डिक्शनरी, come on, come on, come on everybody, which word will appear fourth in the dictionary, come on, come on, come on, jaldi se bataiye what is the correct answer everyone, kya hai sahi answer everyone, come on। Okay, I can see the people are answering C, D, but I need more responses, I need more responses, all right। Okay, so people are saying A, solitaire, solitude, solitary, solitude, काफी सारे बच्चे हैं जो अलग अलग आंसर्स दे रहे हैं, तो लेट मी टेल यू गाइस द करेक्ट आंसर इज डी, दैट इज सॉलिट्यूड, बिकॉज आपको पता है ना डिक्शनरी में कैसे वर्ड्स अरेंज होते हैं अल्फाबेटिकली, तो यहाँ पर देखो एस ओ एल आई टी तक तो सब सेम है, बस ये नहीं है एस ओ एल आई टी तक सब सेम है, इसके बाद यहाँ पर ए, यहाँ पर ए और यहाँ पर यू, यहाँ पर था फोर्थ पे कौन लाइन करेगा, तो ऑब्वियसली दिस वर्ड विल लाइन द फोर्थ राइट। अरे बेटा एल क्यों, टी पहले आता है या एल पहले आता है बताओ, टी पहले आता है या एल पहले आता है, ऑब्वियसली टी बाद में आता है, एल पहले आता है, सो डी इज एब्सोल्युटली द करेक्ट आंसर। इज इट क्लियर, इज इट क्लियर? आप भी अपने फ्रेंड से पूछना और मुझे जरूर बताना कि आपके फ्रेंड्स ने सही आंसर दिया या गलत आंसर दिया। सो लेट्स स्टार्ट द सेशन गाइस, आर यू ऑल रेडी, कम ऑन जल्दी से बता दीजिए, आर यू गाइस ऑल रेडी फॉर द सेशन और नॉट, इफ यस डू नॉट फॉरगेट टू हिट द लाइक बटन, डू नॉट फॉरगेट टू गिव मी सम योयोस इन द चैट बॉक्स। हम सेशन स्टार्ट करने वाले हैं, काफी इंपॉर्टेंट सेशन होने वाला है गाइस, सो प्लीज डू कॉल अप ऑल योर फ्रेंड्स आउट देयर, कम ऑन एवरीवन, जल्दी से अपने सारे फ्रेंड्स को बुला लीजिए, come on everybody, come on, come on, come on, do call up all your friends out there, come on, are you all ready, give me some thumbs up and do not forget to call up all your friends, give me some thumbs up everybody, do hit the like button guys, come on, come on, come on, come on, do hit the like button, बट मेंटी विल ऑल्सो भी देयर, सो डोंट वरी, मेंटी भी करेंगे हम, बिल्कुल चिंता वाली बात नहीं है, सो लेट्स स्टार्ट। सो गाइस बिफोर स्टार्टिंग द चैप्टर, हमारे चैप्टर का नाम ही है एलजेब्रा। एलजेब्रा क्या है, क्या एलजेब्रा जेब्रा का भाई है? नो, नथिंग लाइक दैट। एलजेब्रा इज अ ब्रांच ऑफ मैथमेटिक्स, साइंस, मैथ्स की ब्रांच है एलजेब्रा। जैसे कि आपने पहले ज्योमेट्री पढ़ा हुआ है कि बेसिक ज्योमेट्रिकल आइडिया का आपने चैप्टर पढ़ा हुआ है कि ज्योमेट्री, मैंने आपको ज्योमेट्री में बताया था व्हाट इज ज्योमेट्री, ज्योमेट्री इज आल्सो अ ब्रांच ऑफ मैथ, सिमिलरली एलजेब्रा इज आल्सो अ ब्रांच ऑफ मैथ, एलजेब्रा भी मैथ्स का एक ब्रांच है। अब एलजेब्रा में हम किस चीज की बातें करते हैं, ज्योमेट्री में भी, ज्योमेट्री इज अ
like Greek word which is obtained from a Greek word that is geometron. Geometron से हमारा geometry बना, right? ऐसे ही algebra का भी नाम algebra नहीं था, algebra भी एक Latin word से बना है, जिसके मैं अभी आपको मतलब बताऊंगी, but before that guys आपको समझना होगा कि algebra ये जो है, algebra का मतलब क्या है? Algebra zebra का भाई नहीं है, zebra की बहन नहीं है, zebra की मौसी चाची कोई भी नहीं है, algebra है maths की एक branch. ठीक है, काफी सारे बच्चे के दिमाग में चलता है कि अलजेब्रा क्या है यार, जेब्रा का भाई तो नहीं है. नहीं नहीं नहीं, जेब्रा का भाई नहीं है अलजेब्रा. अलजेब्रा इज अ ब्रांच ऑफ मैथमेटिक्स गाइस व्हिच इज यूज्ड टू डील विद द सिंबल्स द ऑपरेटर्स एंड द रूल्स टू मैनिपुलेट ऑल दीस सिंबल्स एंड ऑपरेटर्स. मतलब क्या है इसका, अलजेब्रा में आपको ढेर सारी चीजें मिलती है और बेसिक चीज होती है इसमें ऑपरेटर, सिंबल और वेरिएबल. ऑपरेटर्स, symbols or variables. These are the three basic things which we used to use in the algebra. Let's read the definition out here. Algebra is a branch of mathematics dealing with symbols and the rules for manipulating those symbols. ये basically symbols में deal करता है. अब ये symbols क्या होते हैं? That I will be going to tell you. Don't need to worry about that. So algebra is used to deal with the symbols and the rules for manipulating those symbols. In the elementary algebra, those symbols today as Latin and Greek letters represent quantities without fixed values known as variables. अभी इन symbols को क्या बोलते हैं? इन symbols की values fix नहीं होती हैं. इन symbols को बोला जाता है बच्चा पार्टी variables. जिस symbol की value fix नहीं होती है, that symbol is known as variable. और जिस symbol की value पक्की वाली, strong वाली fix होती है, that symbol is known as constant. कॉन्स्टेंट की वैल्यू हमेशा फिक्स्ड होती है. एंड अभी मैं आपको डिफरेंस बताऊंगी. अभी आपको बस इतनी चीज ही समझनी है दैट कॉन्स्टेंट इज ऑलवेज फिक्स्ड वेयर एज दिस वेरिएबल इज नॉट. वेरिएबल की वैल्यू बिल्कुल भी फिक्स नहीं होती है. If anyone asks from you that what is algebra, so your answer would be like that algebra is a branch of mathematics which is used to deal with the symbols and the rules to manipulate those symbols. इसमें ढेर सारे सिंबल्स होते हैं और इसमें काफी अलग अलग तरीके के रूल्स होते हैं जो इन सिंबल्स को मैनिपुलेट करते हैं या फिर हम कह सकते हैं चेंज करते हैं, मॉडिफाई करते हैं. दिस इज व्हाट, दिस इज एलजेब्रा. ये क्या है? ये है हमारा एलजेब्रा गाइस. इज इट क्लियर? बताओ, इज इट क्लियर, यस और नो? आया सबको समझ में या नहीं आया? एंड एलजेब्रा इज ऑब्टेन, एलजेब्रा यूज टू डील विद द वेरियस सिंबल्स और जिस सिंबल की वैल्यू फिक्स नहीं होती है, दैट इज नोन एज वेरिएबल. चलिए बता. हाँ बेटा, अभी मैं बताऊंगी एग्जाम्पल ऑफ वेरिएबल वगैरह सब कुछ बताऊंगी, बिल्कुल चिंता मत करो. अभी बस आप मुझे ये बताओ, ये जो एलजेब्रा मैंने आपको बताया, दैट एलजेब्रा इज क्लियर टू यू गाइज और नॉट? Just let me know this thing that algebra is clear to you guys. अभी तक मैंने जितना बताया उतना algebra आपको समझ में आया या नहीं आया? Variables की बात just इस slide के बाद होने वाली है, तो बिल्कुल चिंता मत करो. Don't worry at all. Come on, जल्दी से बताइए मैम. Clear, crystal clear. Okay. Hi ma'am. Hello Metro Studio. Hello. Hi Pooja. प्लीज रिपीट मैम, प्लीज एक्सप्लेन अगेन. देखो मोनिका तन्वे, जिसको भी नहीं समझ में आया वापस से सुन लीजिए. एलजेब्रा इज अ ब्रांच ऑफ मैथमेटिक्स. मैथ्स की बेसिकली दो ब्रांचेस हैं, ज्योमेट्री और एलजेब्रा. जैसे कि जैसे आप आगे की क्लासेस में जाओगे तो आपको और ब्रांचेस पढ़ने को मिलेंगी, जैसे ट्रिग्नोमेट्री आएगा, कैलकुलस आएगा, काफी अलग अलग ब्रांचेस मिलेंगी. लेकिन अभी तो सिर्फ आप दो ही ब्रांचेस के बारे में जानते हो. पहली ब्रांच है हमारी ज्योमेट्री मैथ्स की, जिसके बारे में आप पढ़ चुके हो, और दूसरी ब्रांच है हमारी एलजेब्रा, जिसके बारे में आज से, अभी से, क्लास सिक्स से आप पढ़ना स्टार्ट करोगे और इसको बहुत आगे तक आपको पढ़ना है, क्लास 7, 8, 9, 10, 11, 12 एंड after that as well. So algebra is a really, आपकी भी तो algebra एक छोटा सा chapter है, but algebra is just not a chapter. Algebra is complete book. Yes guys, algebra is a complete book. इतना मोटा complete book है algebra का. So algebra is really very important. It is a branch of mathematics which is used to deal with the symbols and the rules to manipulate those symbols. और जिस symbol की value fix होती है, उस symbol को बोला जाता है constant. और जिसकी value fix नहीं होती है, those symbols are known as variables. Is it clear? आया समझ में? चलो अभी मैं वेरिएबल्स की बात करती हूँ, उससे आपको और ज्यादा अच्छे से समझ में आएगा. सो व्हाट इज वेरिएबल? अ टर्म वेरिएबल मींस समथिंग दैट कैन वेरी. देखो, वेरिएबल मतलब ऐसी कोई चीज जो वेरी कर जाए, जो चेंज हो जाए.
दैट इज नोन एज वेरिएबल। वेरिएबल की वैल्यू कभी भी फिक्स नहीं होती है, वेरिएबल की वैल्यू हमेशा चेंज होती रहती है, वेरी होती रहती है। सो स्टूडेंट्स, दिस इज अ रियली वेरी कॉमन क्वेश्चन, आपको एक्सेल में भी पूछ सकता है दैट व्हाट इज वेरिएबल। वेरिएबल इज अ टर्म, वेरिएबल इज अ सिंबल हुज वैल्यू इज नॉट फिक्स, जिसकी वैल्यू कभी भी फिक्स नहीं होती है। और इसको याद करने का एक सबसे अच्छा तरीका बताती हूँ मैं, वेरिएबल, वेरिएबल किस वर्ड आ रहा है, इसमें आ रहा है वेरी, और वेरी का मतलब तो आप सबको पता ही है, वेरी का मतलब क्या होता है, अलग अलग, वेरियस, डिफरेंट। तो वही, द वेरिएबल इज हैविंग अ डिफरेंट वैल्यूज, वेरिएबल इज नॉट हैविंग अ फिक्स वैल्यू। इज इट क्लियर? चलो जल्दी से बता दो मुझे, आया समझ में या नहीं आया कि ये वेरिएबल क्या है? कम ऑन, अभी और बताऊंगी मैं। वेरिएबल्स रिप्रेजेंटेड बाय द सिंबल्स लाइक लेटर्स, दैट आई विल बी गोइंग टू टेल यू। वेरिएबल्स जो होते हैं वो लेटर से रिप्रेजेंट होते हैं, अल्फाबेट से रिप्रेजेंट होते हैं, जो हमारे इंग्लिश अल्फाबेट्स होते हैं ना, ए टू जेड। वेरिएबल्स आर रिप्रेजेंटेड विद द हेल्प ऑफ दोस अल्फाबेट्स। देखो यहाँ पर एक इक्वेशन, एक एक्सप्रेशन लिखा हुआ है, 2x + 3p - 10y। तो यहाँ पर x, x, p और y, what are these? These are the variables of algebraic expression. ये क्या है? ये algebraic expression के variables है। आ रहा है समझ में? ये क्या है? ये algebraic expression के variables है। X, P, Y. These are the variables. Because as I have told you, variables are only and only represented by the letters, by the alphabet which we used to learn in our English language. ठीक है? आया समझ में कि variables क्या होते हैं? चलो बताओ. Is it clear? Yes or no guys, I need the thumbs up and some yo-yos in the chat box that this variable is clear or not. Come on everybody, जल्दी से बता दीजिए कि variable समझ में आया आप लोगों को या नहीं आया। Crystal clear, oh wow, very good. I guess it is clear to everyone, सबको अच्छे से समझ में आ गया है, great. आगे बढ़ते हैं, let's move further. So guys, as I have told you, variable is always represented by a letter, by a alphabet, and the letter can be any. A to Z में आपको जो letter अच्छा लग रहा है, आप उस letter से variable को represent कर सकते हो। M, L, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z, या फिर कुछ भी जो आपका favorite letter हो, आप उसे represent कर सकते हो variable को। One may use any letter, L, M, N to show the variable. Remember, a variable is a number that does not have a fixed value. ये line बार-बार इसीलिए आ रही है क्योंकि ये लाइन आपको अपने दिमाग में बिल्कुल फिक्स कर लेनी है कि वेरिएबल में हमेशा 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 वैल्यू फिक्स नहीं होती है। बट इफ आई टॉक, लेट मी चेंज द कलर ऑफ माय स्क्रीन, आपको क्लियरली दिखे। बट इफ आई एम टॉकिंग अबाउट कांस्टेंट, अगर मैं कांस्टेंट की बात कर रही हूँ गाइस, तो कांस्टेंट की वैल्यू हमेशा फिक्स होती है। कॉन्स्टेंट की वैल्यू हमेशा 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 फिक्स होती है, लेकिन वेरिएबल की वैल्यू कभी फिक्स नहीं होती। वेरिएबल की वैल्यू हमेशा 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 वेरी करती होती। नाउ प्लीज लेट मी नो दैट दिस वेरिएबल एंड कॉन्स्टेंट इज क्लियर टू यू गाइज और नॉट, क्योंकि इसके बाद ही मैं आगे बढ़ूँ। अभी तो मुझे आप सबसे पहले ये बता दीजिए दैट दिस वेरिएबल एंड कॉन्स्टेंट इज क्लियर टू यू गाइज और नॉट, बिकॉज आफ्टर दैट ओनली आई विल बी मूविंग फर्दर। हाय हर्षल, मैं आपको रिप्लाई इसीलिए नहीं कर रही हूँ बेटा हर्षल, क्योंकि मेरी नजर कैमरे पे, मैं स्क्रीन पे देख रही हूँ, मैं चैट बॉक्स पे जा ही नहीं रही हूँ, इसीलिए। दिस इज द ओनली रीजन, बाय द वे आई एम नॉट इग्नोरिंग एनीवन, मैं किसी को इग्नोर नहीं कर रही हूँ, मैं आप सबको पढ़ा रही हूँ। पढ़ाते पढ़ाते अभी आप बताओ कि मैं बार बार चैट बॉक्स को देखूंगी तो अच्छा नहीं लगेगा ना। दैट्स व्हाई, दिस इज द ओनली रीजन, नथिंग एल्स, नथिंग एल्स, दिस इज ओनली द रीजन, आई एम नॉट इग्नोरिंग एनीवन आउट देयर। सो प्लीज डोंट थिंक कि मैं किसी को इग्नोर कर रही हूँ, आई एम नॉट इग्नोरिंग एनीवन आउट देयर, ठीक है? मैं किसी को भी इग्नोर नहीं कर रही हूँ। मैं व्हाट इज कांस्टेंट, बेटा कांस्टेंट इज अ सिंबल हुज वैल्यू इज ऑलवेज फिक्स्ड एंड कांस्टेंट इज ऑलवेज रिप्रेजेंटेड बाय अ नंबर। अभी मैं आपको बताती हूँ, कांस्टेंट इज ऑलवेज रिप्रेजेंटेड बाय अ नंबर, जैसे कि 10, 20, 5, 100, ये सब क्या है? These are all the constants, क्योंकि इनकी वैल्यू फिक्स है। आप 10 को 10 ही लिखोगे, आप 10 की जगह पर 20 नहीं लिख सकते, क्योंकि इसकी वैल्यू फिक्स है। लेकिन वेरिएबल्स की वैल्यू फिक्स नहीं होती है, वेरिएबल्स में हम अपना चेंज कर सकते हैं, उसकी वैल्यू फिक्स नहीं होती। बट कॉन्स्टेंट की वैल्यू फिक्स होती है, बिकॉज कॉन्स्टेंट इज ऑलवेज रिप्रेजेंटेड बाय अ न्यूमरल, ऑलवेज रिप्रेजेंटेड बाय अ नंबर। नाउ इज इट क्लियर?
हाय इशिका, ओके आपका नाम इशिका है बेटा, मुझे कैसे पता चलेगा? मैं तो आपका यूजर नेम पढ़ रही हूँ जो भी वहां पे लिखा हुआ आ रहा है, राइट? हेलो एवरीबॉडी, चलो मुझे जल्दी से बता दो, इज दिस क्लियर और नॉट? वेरिएबल और कॉन्सेप्ट में डिफरेंस समझ में आ गया अच्छी तरीके से एवरीबॉडी? हाय प्रगति, हेलो, आई हैव टेकन योर नेम, आर यू हैप्पी नाउ? डू नॉट फॉरगेट टू हिट द लाइक बटन एवरीबॉडी, डू नॉट फॉरगेट दिस, दिस इज एन इंपॉर्टेंट थिंग. इफ यू गाइस आर गेटिंग इट अप देन डू लेट मी नो बाय हिटिंग अप द लाइक बटन एवरीवन. हां जी बेटा, बिल्कुल मेंटी है वर्षा, मेंटी है, बिल्कुल मेंटी है. आई गेस इट इज क्लियर. यस मैम, इट इज क्रिस्टल क्लियर. चलो ठीक है, फिर तो आगे बढ़ते हैं. सो गाइस, आई एम गिविंग यू सम ऑफ द एग्जांपल्स वेयर यू गाइस हैव टू लेट मी नो कि वेरिएबल क्या क्या होगा इसमें. ओके, लेट मी गिव माइनस टू एक्स प्लस थ्री वाई, सेकेंड वन 20 माइनस टू जेड, थर्ड वन, ओके थर्ड वन इज 99, एंड फोर्थ वन इज 10 पी क्यू प्लस आर. चलिए बताइए गाइस, इट्स योर टाइम नाउ. व्हाट इज वेरिएबल इन द फर्स्ट वन? पहले में वेरिएबल क्या है एवरीबॉडी? कमल जल्दी से बता दीजिए, दैट फर्स्ट क्वेश्चन में वेरिएबल क्या है? कमॉन एवरीबॉडी, What is the variable in the first question? And I can see so many people are answering. All right. सबसे पहले आंसर दिया है नागेंद्र पाठक ने. Well done, नागेंद्र. Very good. आपका आंसर बिल्कुल ठीक है. But I am waiting for many more to answer it. First वाले का बताइए. Minus 2x plus 3y में what are the variables in that? Very good. Your answer is absolutely correct. सब लोग बिल्कुल सही आंसर दे रहे हैं. The correct answer is guys x and y. और द स्टूडेंट्स हु आर कमिंग एंड गोइंग अगेन एंड अगेन, ना बेटा दिस इज नॉट गुड, क्योंकि हमें काफी इंपॉर्टेंट चीज पढ़ रहे हैं और जब भी कोई नया चैप्टर स्टार्ट होता है उसका फर्स्ट सेशन और लास्ट सेशन कभी मिस नहीं करना चाहिए. सो जस्ट बी कंसिस्टेंट और ध्यान से सुनो मैम क्या बता रही है, क्योंकि अगर ये आपका स्टार्टिंग मिस हो गई ना तो फिर बाद में दिक्कत हो सकती है. ठीक है, चलो सेकेंड वाले का बताओ. वॉट आर द वेरिएबल्स इन द सेकेंड टर्म? वेरी गुड, द सेकेंड टर्म में है हमारा वेरिएबल, दैट इज जेड. वेरी गुड गाइस, वेल डन. ओके, थर्ड वाले का बताइए. थर्ड वाला क्या है? इज इट अ वेरिएबल और इज इट अ कॉन्स्टेंट? बताओ, सोचो जल्दी से एंड लेट मी नो इन द चैट बॉक्स, वेटिंग फॉर योर रिस्पॉन्सेज एवरीबॉडी. कम ऑन. थर्ड वन, व्हाट विल बी द आंसर ऑफ थर्ड वन? थर्ड का आंसर क्या होगा एवरीबॉडी? कम ऑन, जल्दी से बताइए, व्हाट विल बी द आंसर ऑफ थर्ड वन एवरीवन? वेरी गुड, नो वेरिएबल मतलब इट इज अ कॉन्स्टेंट, क्योंकि इसकी वैल्यू फिक्स्ड है, इसकी वैल्यू बार बार वेरी नहीं हो रही. 99 इज ओनली 99. मैं 99 को 80 या फिर 98 तो नहीं लिख सकती, 99 तो मेरा 99 ही रहेगा ना. सो दैट्स व्हाई इट इज कॉन्स्टेंट, क्योंकि इसका वैल्यू फिक्स्ड है. एंड लास्ट फोर्थ वन एवरीबॉडी, फोर्थ वाली का बताइए. What will be the answer of fourth one? Come on, जल्दी से बताइए. What will be the answer of fourth one, guys? Come on. It will be P Q R. Very good. It will be P comma Q comma R. This is what? This is a variable. It's 10 P Q plus R. Now please let me know कि variable और constant clear हुआ कि नहीं, क्योंकि this is really very important. और अभी हम जो questions करने वाले हैं उसमें variable का ही use होने वाला है. तो जल्दी से मुझे बता दीजिए दैट दिस वेरिएबल इज क्लियर टू यू गाइस और नॉट, बिकॉज आफ्टर दैट ओनली आई विल बी एबल टू मूव फर्दर. इफ एनी सॉर्ट ऑफ डाउट और कंफ्यूजन इज रूमिंग इन योर माइंड, प्लीज लेट मी नो, आई विल जस्ट थ्रो देम आउट. कम ऑन, चलो जल्दी से बताओ. इफ एनी सॉर्ट ऑफ डाउट इज देयर इन द कांस्टेंट और वेरिएबल, इफ नो डाउट इज देयर जस्ट डू हिट द लाइक बटन एंड गिव मी सम योरियोस इन द चैट बॉक्स. Do not forget to hit the like button if you are getting it up. अगर समझ में आ रहा है, do hit the like button and give me some yo-yos in the chat box. And do not forget to let your friends know that we will be going to have the mentee very soon. Hi, Mission Education. Na beta na, I'm not ignoring you. ऐसा नहीं बोलो. I'm not ignoring you at all. हाँ जी इशिका, मेरे को याद है. Come on, jaldi se bataiye, is it clear or not? If yes, give me some yo-yos and do hit the like button. Everybody, do hit the like button, jisse mujhe pata chale ki aapko samajh mein aa raha hai.
All right, so I can see so many yo-yos and my chat box is looking so beautiful. Let's move further. So yeah, it's time for exercise 11.1. The first question is thoda niche aa gaya, no problem at all. Let's have a look on this, guys. Find the rule which gives the number of matchsticks required to make the following matchsticks pattern. Use a variable to write the rule. So let's choose a variable. Batao kya variable hai? Let the variable be, मैं अपने नाम का वेरिएबल ले लेती हूँ, दैट इज p. ठीक है, मैंने अपने नाम का वेरिएबल ले लिया, दैट इज p. सो अभी आपको बताना है कि इसमें कितनी मैचस्टिक्स यूज हुई है इस फिगर में. ये जो आपको फिगर दिख रहा है, हाउ मेनी मैचस्टिक्स आर यूज्ड हियर. सो मैचस्टिक्स टोटल मैचस्टिक्स विल बी 2 into P, that is 2P. Very good guys, this is your answer. आया समझ में? हमें क्या करना है कि अगर इस तरीके के हमारे पास ढेर सारे पैटर्न्स होते तो उसका अगर हमें टोटल मैचस्टिक्स फाइंड करना होता तो उसका रूल क्या होता? तो उसका रूल होता 2 into P, because P is a number of वेरिएबल. P is the variable जो कि हमारे पास फिक्स नहीं है, जो कि हमारा वेरी करेगा बार बार. Is it clear? Come on, come on, come on, come on, जल्दी से बता दो, is it clear or not? मैंने लंच कर लिया बहनों, मैंने लंच ऑलरेडी कर लिया. Thank you so much for asking. So guys, please let me know, is this question clear to everyone out there or not? ये question सबको अच्छे से समझ में आया या नहीं आया? नहीं आया तो बताइए, मैं वापस से बताती हूँ. Is it clear? Next question आप करोगे? चलो ठीक है. Solve this question. Let the variable be. अभी बताओ वेरिएबल क्या रखना है? आपकी जो मर्जी चलो वो रख लो. लेट द वेरिएबल बी एज पर योर चॉइस, आपको जो अच्छा लग रहा हो. मैंने फर्स्ट क्वेश्चन में अपनी नेम का वेरिएबल रख लिया, अब आपकी मर्जी. एंड लेट मी नो व्हाट विल बी द आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन. कम ऑन एवरीबॉडी, जल्दी से बताइए व्हाट विल बी द आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन. हाय भारती, हेलो, हाउ आर यू डूइंग, क्या हाल चाल आपके? ओके, एक्स ले रहे हो, चलो ठीक है, तो एक्स ले लेते हैं. लेट द वेरिएबल बी एक्स. एक्स ले लिया, तो बताओ व्हाट विल बी द रूल. रूल क्या हो जाएगा बताइए जल्दी से, व्हाट विल बी द रूल गाइस, कम ऑन डू लेट मी नो व्हाट विल बी द रूल. रूल क्या हो जाएगा, कम ऑन जल्दी से बताओ. ओके, सम इज सेइंग 3a, सम इज सेइंग 3m, 3x, 3d. काफी सारे बच्चों ने अलग अलग वेरिएबल लिया है अपनी पसंद का, तो मैं सबके आंसर्स लिख देती हूँ. 3x इज ऑल्सो करेक्ट, 3d इज ऑल्सो करेक्ट, 3m इज ऑल्सो करेक्ट. और क्या लिख रहे हो आप लोग? आप लोगों ने जो भी वेरिएबल लिया है वो सारे वेरिएबल्स बिल्कुल ठीक है. 3p, अच्छा ठीक है, 3p भी बिल्कुल सही है. जो भी आप वेरिएबल ले रहे हो, ऑल दोस वेरिएबल्स आर एब्सोल्युटली करेक्ट. जो आपकी मर्जी है आप वो वेरिएबल ले सकते हो. इज इट क्लियर? चलो बताओ, गिव मी सम योर्स इफ इट इज क्लियर. एवरीबॉडी कम ऑन, कम ऑन, कम ऑन, मेंटी स्टार्ट होने वाला है. उससे पहले आप मुझे बता दो दैट इट इज इट क्लियर और नॉट, आपको अच्छे से समझ में आया या नहीं आया. 3n 3u बिल्कुल, 3n भी सही है, 3u भी सही है, 3a भी सही है, बिल्कुल सही है. 3s चलो ठीक है, 3s भी लिख देती हूँ, 3s भी सही है, 3c भी सही है. ओ माय गॉड, सबने अपनी पसंद पसंद के वेरिएबल्स ले लिए. ऑल राइट गाइस, दिस इज एब्सोल्युटली करेक्ट. लेट्स मूव फर्दर एंड डू नॉट फॉरगेट टू कॉल अप ऑल योर फ्रेंड्स. कम ऑन एवरीबॉडी, लेट द वेरिएबल, व्हाट विल बी द आंसर. लेट द वेरिएबल बी y. हमने वेरिएबल y ले लिया बच्चा भारी, तो फिर रूल क्या होगा? जल्दी से बताओ व्हाट विल बी द रूल इफ द वेरिएबल इज y. अगर वेरिएबल y है देन व्हाट विल बी द रूल. कम ऑन, कम ऑन, कम ऑन, कम ऑन एवरीबॉडी, जल्दी से बता दीजिए व्हाट विल बी द रूल इफ द वेरिएबल आई हैव टेकन इज y. All right, very good guys, your answer is absolutely correct. Somebody has taken J, किसी ने Y लिया है, किसी ने X भी लिया है. Very good guys, your answer is absolutely correct. CY is the correct answer. Because here three matchsticks are used, यहाँ पर तीन matchsticks used हुई है, 1, 2 and 3. So we guys can say it up, कि ये क्या है? This is what? This is a rule for this question. Next question पर चलें. Shall I move to the next question, guys? Batao. Are you all ready with the next question? Chalo, theek hai. The next question is this. So, let the variable. Ab isme kya variable le? Batao.
लेट द वेरिएबल बी क्या है वेरिएबल, क्या है, चलो इसका वेरिएबल ले लेते हैं s. सो व्हाट विल बी द रूल, रूल क्या हो जाएगा बताओ जल्दी से. इफ द वेरिएबल इज s देन व्हाट विल बी द रूल. कमान जल्दी से बताओ. हाँ बेटा मैंने s ही लिया है, देखो मैंने s ही लिया है, जल्दी से बताओ व्हाट विल बी द रूल. द वेरिएबल इज s है. अगर क्वेश्चन में मेंशन होता है वेरिएबल तो आप वही वेरिएबल यूज करोगे, अगर क्वेश्चन में मेंशन नहीं है तो आप वो वेरिएबल यूज नहीं करोगे. अरे वाह, वेरी गुड माय चैंपियंस, योर आंसर इज एब्सोल्युटली करेक्ट. बड़े होशियार बच्चे हो गए हैं. द करेक्ट आंसर इज 5s एवरीबॉडी. वेरी गुड, योर आंसर इज एब्सोल्युटली करेक्ट. वेल डन गाइस, वेल डन, वेरी गुड. सो इज इट क्लियर, इज द क्वेश्चन क्लियर एवरीबॉडी. हां जी बेटा, 5s इज एब्सोल्युटली द करेक्ट आंसर बिकॉज इन द टोटल वी आर यूजिंग 5 मैट्रिक्स. So that's why 5S is absolutely the correct answer. चलो बताओ, is it clear? आगे सबको समझ में, आगे बढ़े. And do not forget to call up all your friends, guys. जल्दी से अपने friends को बुला लीजिए, जिससे कि हम mentee करें और उसमें और ज़्यादा मज़ा आए. Come on. Yo, it is clear. चलो, the next question is that if there are 50 mangoes in a box, how will you write the total number of mangoes in terms of the number of boxes? Use b for the number of boxes. So in the question it is given that use b for the number of boxes. So let the number of boxes, let the number of boxes be b. ठीक है, सो यू हैव टू फाइंड इट आउट द टोटल नंबर ऑफ मैंगोज इन द टर्म्स ऑफ टोटल नंबर ऑफ बॉक्सेस. सो टोटल नंबर ऑफ मैंगोज कितना हो जाए. ओ माय गॉड, आई कैन सी सो मेनी स्टूडेंट्स हैव ऑलरेडी आंसर्ड इट. वाओ भाई वाओ, अमेजिंग गाइस. सो यस, योर आंसर इज एब्सोल्युटली करेक्ट. टोटल मैंगोज है 50 और टोटल नंबर ऑफ बॉक्सेस हमने कंसीडर किए हैं बी. सो योर आंसर विल बी 50 बी गाइस, दिस विल बी योर आंसर. इज इट क्लियर, आगे सबको समझ में. वाओ वेरी गुड, नाइस. यस गाइस, योर आंसर इज एब्सोल्युटली करेक्ट, दैट इज 50 बी. 50 बी बिल्कुल सही आंसर है. वेरी गुड, वेल डन. 50 बी इज एब्सोल्युटली द करेक्ट आंसर. आगे बढ़े, शैल आई मूव टुवर्ड्स द नेक्स्ट क्वेश्चन. डू कॉल अप ऑल योर फ्रेंड्स गाइस, जल्दी से अपने सारे फ्रेंड्स को बुला लीजिए. एवरीबॉडी कम ऑन, डू कॉल अप ऑल योर फ्रेंड्स एंड कॉल योर फ्रेंड्स एवरीबॉडी. ऑलराइट, सो 50 बी इज एब्सोल्युटली द करेक्ट आंसर. नेक्स्ट क्वेश्चन गाइस, द टीचर डिस्ट्रीब्यूट 5 पेंसिल्स पर स्टूडेंट. कैन यू टेल हाउ मेनी पेंसिल्स आर नीडेड गिवन टू द नंबर ऑफ स्टूडेंट्स. यूज s फॉर द नंबर ऑफ स्टूडेंट्स. सो लेट्स सॉल्व इट अप. Use s for the number of students. Number of students. Let number of students be s. Because it is already given in the question. अगर question में given है तो हम वही variable use करेंगे. ठीक है. So if 5 pencils per student, so how many pencils are needed to give the gift to the number of students? So pencils, total pencils. Total pencils कितनी हो जाएंगी? Total pencils will be, guys, that will be 5 into s, which is equal to 5s. This is your answer. This is your answer, guys. Is it clear? आया सबको समझ में? 5s is absolutely the correct answer. अभी मुझे जल्दी से बता दीजिए, that is it clear or not? आया सबको समझ में या नहीं आया? If any sort of doubt, any sort of confusion is there in your mind, so please ask. I will love to clear that confusion. जल्दी से पूछ लीजिए, अगर कोई भी doubt है तो. Hi Shlo, how are you doing? क्या हाल चाल बेटा? कैसे हो? Come on guys, जल्दी से बताइए, is it clear or not? आया सबको समझ में या नहीं आया?
कम ऑन गाइस, जल्दी से बता दीजिए। इज इट क्लियर? पक्का वाला? समझ नहीं आ रहा एमएन बेटा, किस चीज में समझ नहीं आ रहा? क्या समझ नहीं आ रहा बताओ, क्या नहीं समझ में आया आपको? वही मैं रिपीट कर देती हूँ। सुपर डुपर क्लियर। हाय दिशा, हेलो, वेलकम टू द क्लास। लेकिन आप काफी लेट हो गए हो। चलो गाइस, 1-2 मोर क्वेश्चंस आर देयर। इसके बाद अपन करेंगे मैजिक। ओके, टीचर डिस्ट्रीब्यूट, दिस द सेम क्वेश्चन आई गेस। ओके, दिस द सेम क्वेश्चन। द नेक्स्ट क्वेश्चन, बर्ड फ्लाइज 1 किलोमीटर इन 1 मिनट, कैन यू एक्सप्रेस द डिस्टेंस कवर्ड बाय द बर्ड इन टर्म्स इट्स फ्लाइंग टाइम इन मिनट्स? यू सी फॉर द फ्लाइंग टाइम इन मिनट्स, बताओ जल्दी से। What will be the answer? The bird flies 1 kilometer in 1 minute. 1 kilometer, 1 minute में वो fly कर रही है. Can you express the distance covered by the bird in terms of the flying in time in minutes? You see, for the flying time in minutes, we know that speed is equal to distance upon time. Speed is पता नहीं क्या है, right? Speed we don't know. We have to 1 kilometer in 1 minute. Can you express the distance covered? Okay, distance हमें बता रही है. So it will be distance is 1 kilometer and it is in the minutes only you have to represent it. So we can directly write it that distance will be equal to 1/T because time is to be taken t, right? So the distance will be equal to 1t, everybody. Is it clear guys? जल्दी से बता दो मुझे, is it clear or not? अरे वाह, इतने सारे बच्चों ने already answer दे दिया। वाह भाई वाह, very good guys, well done. So it's time to see. Okay. Nothing much to go. It's time to have an amazing mentee. It's time for the mentee, guys. Are you all ready for the mentee? If you all are ready for the mentee, do not forget to call up all your friends out there. जल्दी से अपने सारे के सारे फ्रेंड्स को बुला लीजिए, उनको बता दीजिए दैट मेंटी इज अबाउट टू स्टार्ट एंड डू जॉइन इट अप। द मेंटी कोड इज रिटन इन फ्रंट ऑफ यू, दैट इज 7561282. 7561282 इज द मेंटी कोड एवरीबॉडी। Come on, do join it up and do not forget to call up all your friends. Jaldi se apne sare friends ko bula lijiye. And if you all are super ready for the mentee, do not forget to hit the like button. Come on, jaldi se join kar lijiye. Aur mentee mein kuch isi type ke questions aane wale hain, jo questions maine aapko already karaye hue hain. Haan ji beta, bilkul. You ma'am, you told to remind, how is this Josh ma'am by sir aa gaya? Ma'am, ask them to write OP, OC, hi. OC kya hai? What is this OC? OP I know that is overpower, high is a high. OC, what is OC? Come on, jaldi se do join it up guys. Do call up all your friends, apne sare friends ko bula lijiye and let them know that mentee is about to start and the mentee code is 7561282. Come on, everybody. Jaldi se. Aur agar aap mentee mein join karte ja rahe ho, then do not forget to do hit the like button. Jaldi se join karo aur like button ko press karo, jisse mujhe pata chale ki aap sab log mentee ke andar aa gaye ho. Come on. Jaldi se, everybody. जल्दी से। All right, I can see so many people are super ready and super excited for the mentee. The code is guys 7561282. Let me check it out. How many students are already connected to the mentee? जल्दी से देख लेते हैं. Where are you mentee? आजाओ जल्दी से. Our students are waiting for you. Okay, let me connect with the mentee. Where? It's not coming up here. Just a second. Let me check it out. Come on. Do join it up, everybody. Come on. OC is overconfident. Okay. OC is overconfident. Oh my God. Yeah. It is here. Come on, everybody. I guess the mentee screen is visible to you guys now.
अभी सबको मेंटी स्क्रीन अच्छे से दिख रहा है, आई गेस इट इज विजिबल नाउ, राइट। मैं जब तक इसको फिट कर रही हूँ, आप लोग जल्दी से ज्वाइन करो इसको, जल्दी से, कम ऑन कम ऑन कम ऑन, डू ज्वाइन इट फास्ट एवरीवन। एंड डू नॉट फॉरगेट टू कॉल अप ऑल योर फ्रेंड्स, अपने सारे फ्रेंड्स को बुलाओ और उनको बताओ दैट अलजेब्रा का फर्स्ट पार्ट हमने कवर कर लिया है और उसको रिवाइज करने के लिए वी आर हैविंग एन अमेजिंग मेंटी, राइट। चलो कम ऑन कम ऑन कम ऑन एवरीबॉडी, डू कॉल अप ऑल योर फ्रेंड्स। चलो आज जल्दी आ जाओ, जल्दी जल्दी, कम ऑन कम ऑन कम ऑन एवरीबॉडी, डू कॉल अप ऑल योर फ्रेंड्स गाइस, जल्दी से अपने सारे फ्रेंड्स को बुला लीजिए। एंड लेट मी चेक इट अप, हाउ मेनी स्टूडेंट्स आर देयर इन द मेंटी, ओनली 46 पीपल आर देयर, व्हाट इज गोइंग ऑन, कम ऑन, डू कॉल अप ऑल योर फ्रेंड्स। आई कैन सी सो मेनी ब्यूटीफुल आइकन्स ऑन द स्क्रीन, मुझे पेंगुइन दिख रहा है, आई कैन सी अ वोल्केनो, आई कैन सी अ एरोप्लेन, आई कैन सी इंजन, I can see a catty with a cat with a hearty eyes. I can see umbrellas, snails. I can see a football, center, burger, pinky icon. I can see fish, strawberry, card, honey bee, truck, goat, banana, fire. I can see a rabbit. I can see a spy. I can see a cat, dog, robo, donald, unicorn, watermelon, ghost, angry emoticon. I can see a frog, I can see a footprints as well. काफी सारी आइकन्स है, कम ऑन कम ऑन कम ऑन एवरीबॉडी। I am a head, हाँ जी मुझे हैट भी दिख रही है, हैट तो कहाँ है, हैट कहाँ है, हाँ मुझे दिख रही है, magical head, right? Yeah, I am able to see that. I am a curious emoji, curious, curious, yes, मुझे वो भी दिख गया, all right. Come on guys, do join it up fast, जल्दी जल्दी से आ जाओ, जल्दी से आ जाओ, come on. And do not forget to do hit the like button. Jaldi se, do not forget to do hit the like button, everybody. Come on, everyone, jaldi se aao sab log, and do not forget to call up all your friends. Sare ke sare friends ko bulana, aapko nahi bhulna hai, yaad hai na? Come on, everybody, do call up all your friends. All right, 59 people have connected. Well done, good. So yes, guys, how's the Josh? How is the Josh, everybody? Do let me know in the comment section. Is it high? Is it overpowered? Or is it OC? Come on, come on, come on. How's the Josh, guys? Jaldi se bata dijiye. My, there is a crown of a king. Can I see a crown of a king? Yes, I can see a crown as well. I can see a truck. I can see a cute rabbit. I can see so many beautiful icons. I can see a flower as well. Jaldi se aajiye guys. Come on, come on, come on. How's the Josh? How's the Josh, guys? Come on, everybody. Come on. Hi, ma'am. All right. काफी सारे students लिख रहे हैं, Josh is so high. So Josh is overpowered. I'm a rose. Can I see a rose? I can see a rose. All right. So let's start it, guys. Start with it. Are you guys coming or should I start it? कैसा हुआ सौम्या आपको maths exam? How was your maths exam, सौम्या? Overpowered. Okay. नहीं बेटा विनोम आपको दिखेगा, अभी एक बार मेंटी स्टार्ट हो जाए देन यू विल बी एबल टू सी इट। 57 स्टूडेंट्स वी आर हैविंग, लेट्स मेक दिस काउंट टू 60 देन आई विल गोना स्टार्ट द मेंटी। टू मोर स्टूडेंट्स, लेट्स मेक दिस काउंट टू 60 फिर स्टार्ट करते हैं सेशन। कम ऑन एवरीबॉडी, जल्दी से आ जाइए, डू जॉइन द मेंटी सेशन एवरीबॉडी। वन मोर, 59 इज देयर, आई नीड वन मोर स्टूडेंट देन आई गोना स्टार्ट इट अप। वन मोर, कम ऑन कम ऑन कम ऑन कम ऑन कम ऑन, जल्दी से आ जाइए, वन मोर स्टूडेंट आई नीड। Everyone, jaldi se, come on. Come on, come on, come on. Ma'am, in my math exam, algebra had come. Okay, achhi baat hai ye to. Well done. Why you are not able to write your name in the menti? You will be able to write your name. Okay, we are having 60 students now. Let's start it, guys. 3, 2, 1, let's go. फर्स्ट क्वेश्चन ऑन द स्क्रीन इज, देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है। द टीचर डिस्ट्रीब्यूट्स 5 पेंसिल्स पर स्टूडेंट, कैन यू टेल हाउ मेनी पेंसिल्स आर नीडेड गिवन द नंबर ऑफ स्टूडेंट्स। ओहो, ये क्वेश्चन तो अभी किया था, 5 एंड 4 एंड 10 एंड, या फिर 2 एंड,
कम ऑन एवरीबॉडी, जल्दी से बता दीजिए व्हाट विल बी द आंसर। सोचिए समझिए और फिर बताइए प्लीज गाइस, आई डोंट वांट कि कोई गलत आंसर दे। एंड नॉट फॉरगेट टू हिट द लाइक बटन इफ यू गाइस आर इन द मेंटी। अगर सब लोग मेंटी में हो तो डू नॉट फॉरगेट टू हिट द लाइक बटन। एवरीबॉडी कम ऑन, कम ऑन, कम ऑन, कम ऑन। आई कैन सी 52 पीपल हैव ऑलरेडी आंसर इट। कहां गए सारे बच्चे, जल्दी आंसर करो। 5 मोर सेकंड्स टू गो। 5 4 3 2 टाइम्स अप। लेट्स हैव अ लुक ऑन द करेक्ट आंसर। ओके, 47 स्टूडेंट्स हैव आंसर इट करेक्टली। वेल डन, द करेक्ट आंसर इज 5 एंड ओनली। लेट्स हैव अ लुक ऑन द लीडर बोर्ड। जल्दी से देखते हैं लीडर बोर्ड पे कौन लीड कर रहा है। All right, so Shlok is on the top. Congratulations, Shlok. Then we are having Kartiki, Akshit, Khush, Khush, Disha, Dilse Bulaya, Navya Aya. Okay, then we are having Ujjwal, Ashli and Shami. You guys are leading on the leaderboard. Congratulations, everybody. Very good. Let's have a look at the next question. आगे बढ़ते हैं और देखते हैं next question क्या कहता है. Question number 2 on the screen. Radha is drawing a dot rangoli with chalk powder. She has 9 dots in a row. How many dots will her rangoli have for R rows? It will be 9x, 10x, 9R या 10R. Question ध्यान से पढ़ो, बहुत ज्यादा बढ़िया वाला कंफ्यूजन हो जाएगा, नहीं तो आपको इसमें, क्योंकि ऑप्शंस यहाँ पर दो दो एक जैसे हैं, लेकिन आपको क्वेश्चन ध्यान से पढ़ना है और फिर आंसर करना है। Come on everybody. Everyone, come on, come on, come on. जल्दी से बताओ what is the correct answer, guys? What is the correct answer? Is it 10x, 9x, 9R या 10R? 3, 2, 1, time's up. And the correct answer is 9R. 24 people have answered it correctly. बेटा क्यों? 9R क्यों हुआ? Because you guys can see question में already दे रखा था कि ये जो R है that is represented, rows are represented by R. तो आपको variable सिर्फ R ही use करना है, कोई और variable आप use नहीं करोगे. So 9R is absolutely the correct answer. Very good guys, 24 of you have answered it correctly. Let's have a look on the leaderboard. Cool. Disha is on the top. Then we are having R.A. Rani, Harshit, Ritu, Shami, Akshara, Na, A, Bharti, Bharti, Ayush, Vishwas. कैसे कैसे नाम रखे आप लोगों ने. So you guys are leading on the leaderboard. Congratulations everybody. And the top three students are Disha, Rani and Harshit. Let's have a look on the next question. Question number 3. Come on. Vinod, सिर्फ आपको ही नहीं दिख रहा है बेटा, और सबको तो दिख रहा है. Cadets are marching in a parade. There are 5 cadets in a row. What is the rule which gives the number of cadets given the number of rows? Use n. Variable आपको n use करना है. Come on. Come on, come on, come on everybody. जल्दी से बताइए what will be the correct answer. This is the last question. Last second question I guess. Fast everyone. जल्दी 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 everybody. Come on. Come on everyone. 3, 2, 1, time's up. And the correct answer is 5N. Very good. 33 people have answered it correctly. Let's have a look on the leaderboard. Okay. So we are having Akshara on the top, then we are having Ritu, Ayush, Harshit, Naimita, then we are having Bharti, R, Nancy, Amulya and 7561282. 4D likh diya. Okay. Very good guys, you are leading on the leaderboard. Congratulations. Let's have a look at the last question probably. No, second last. Question number 4. Come on, come on, come on. Jaldi se bata dijiye. Leela is Radha's younger sister. Leela is 4 years younger than Radha. Can you write Leela's age in the terms of Radha's age? Take Radha's age to be X here.
वॉइस और आ गया, आई कैन सी इट ऑन माय स्क्रीन, मुझे तो सब कुछ दिख रहा है, आपको क्यों नहीं दिख रहा है? व्हाई यू गाइस आर नॉट एबल टू सी? देखो सब कुछ दिख रहा है बेटा, ओके टाइम्स अप एंड द करेक्ट आंसर इज x माइनस 4, यंगर मतलब छोटा, सो x माइनस 4 इज करेक्ट आंसर, 15 ऑफ यू हैव आंसर इट करेक्टली, लेट्स हैव अ लुक ऑन द लीडर बोर्ड. मैम नथिंग इज विजिबल, कुड नॉट प्ले. चलो कोई बात नहीं, लास्ट क्वेश्चन रहता है ये वाला कर लेते हैं, मैं क्वेश्चन रिपीट कर रही हूँ आप लोगों को, नेक्स्ट टाइम आई विल नॉट कीप एनीथिंग, ठीक है? हर्षित, आयुष, रितु, अमूल्या, नैन्सी, डॉक्टर सेंटीपेडन, एंड वी आर हैविंग बोट बोट, अक्षरा, श्रीमान, प्रांशु कुमार, यू गाइस आर लीडिंग ऑन द लीडर बोर्ड एंड टॉप थ्री स्टूडेंट्स आर हर्षित, आयुष एंड रितु. लेट्स हैव अ लुक ऑन द लास्ट क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन देखते हैं बेटा, लास्ट क्वेश्चन. क्वेश्चन नंबर 5, स्क्रीन कलर इज व्हाइट, नहीं स्क्रीन कलर का तो ब्लू है बेटा, आई कैन जस्ट अ मिनट लेट मी चेक इट अप, आई डोंट नो व्हाई यू गाइस आर नॉट एबल टू सी इट, मुझे तो साफ साफ दिख रहा है. चलिए बताइए व्हाट विल बी द आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन एवरीवन, कम ऑन कम ऑन कम ऑन, जल्दी से बताओ. कम ऑन एवरीबॉडी, 5, 3, 2, 1, टाइम्स अप. ओके सो 18 स्टूडेंट्स हैव आंसर इट करेक्टली, n प्लस 5 इज एब्सोल्युटली द करेक्ट आंसर, लेट्स हैव अ लुक ऑन द लीडर बोर्ड. ओके रितु इज ऑन द टॉप, कांग्रेचुलेशंस रितु, रियल मैम फैन, थैंक यू सो मच रितु. देन वी आर हैविंग नैन्सी, अमूल्या, हर्षित, आयुष, I can see the name Bharti, Mastermind and Chef. Congratulations to each and everybody out there. Very good guys. Well done. Okay, okay. I don't know why there is some issue guys. क्योंकि मुझे सब कुछ दिख रहा है और YouTube पे भी स्क्रीन पर सब कुछ दिख रहा है क्योंकि बैकग्राउंड ब्लू है एंड द टेक्स्ट कलर इज व्हाइट. But I don't know why you guys are facing problem. But no problem. अभी तो मेरी हो गया. चार पास only 5 questions were there. So no problem. Let's next class में I'll keep it in the mind. So thank you so much everybody, and there is an amazing session for all of you guys out there that me and Arima ma'am both have recorded one session. मैंने last phone के साथ एक छोटा सा session record किया था, which will be going to premiere tomorrow at sharp 1 PM and at an academy का Cage Standard channel. So do not forget to visit up there. जरूर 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 देखना. Tomorrow at sharp 1 PM, me and Arima ma'am will be having one section that is already premiered video. I am already telling you it is a premiered one, but that I am taking the interview of your favorite Arima ma'am out there, where I am asking with her that what is in her core. Alright, so let's move. And thank you so much everybody. Thank you so much for attending the class, and I hope you all enjoyed. जितना भी मैंने आपको आज का पढ़ाया, everything is cleared it up, just revise it once, because in the next class we will continue the second part of algebra. Cool? So yeah, this is all for today, guys. Thank you so very much, and I hope you all enjoyed. Do not forget to do use my referral code, that is PRI10, PRI10, and yeah, we are at the end of the session. Let's wrap up. जल्दी से जाओ, go and take your lunch. Because it's already 1:47, I know आप सबको भूख लगा होगा मेरे के जैसा. So जल्दी से जाइए and take your lunch. So this is all for today, guys. Me, Priya Agrawal, your math educator, signing off. See you all in the next class. Till then, stay safe, stay home, keep eating, keep dancing, and do not forget to study. Bye bye. See you all in the next class. Have a wonderful day ahead. Bye bye, guys.